हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अबाउट इंपोर्ट ऑफ एग्जॉटिक बर्ड्स एंड एनिमल्स इन इंडिया। दोस्तों, बहुत सारे लोग ये अच्छे से जानते हैं कि जो एग्जॉटिक बर्ड्स है और एनिमल्स है उसका इंपोर्ट करने में बहुत सारे फायदे, क्योंकि वो मार्केट में एज अ पेट सेल होते हैं। लेकिन इसका प्रोसीजर जो है वो किसी को पता नहीं है। इस वीडियो में हम वो पूरा प्रोसीजर बता रहे हैं। सबसे पहले इंडिया में कुछ बर्ड्स है जो एंडेंजर्ड या प्रोटेक्टेड नहीं है। कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल ट्रेड इन एंडेंजर्ड स्पीशीज के अंडर में वो इंपोर्ट करना अलाउड है। तो आपको देखना पड़ेगा पहले CITES कन्वेंशन का जो शॉर्ट फॉर्म है उसके लिस्ट में कौन सी बर्ड्स है जिसको लेने स्पेशल परमिशन लगता है। उसके बाद वो लिस्ट देखने के बाद आपको DGFT की गाइडलाइंस देखनी है। तो सबसे पहले आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट लाइसेंस, ठीक है। उसके बाद में आपके पास वो बर्ड का साइंटिफिक नेम, ओरिजिन, वो कहाँ पे मिलेगी और आपको वो क्यों चाहिए, ब्रीडिंग, पेट, डिस्प्ले, वो सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। जिस कंट्री से आप बर्ड को ला रहे वहाँ का हेल्थ का, उस बर्ड का और एक्सपोर्ट का सर्टिफिकेट चाहिए। मतलब वो देश उस बर्ड को एक्सपोर्ट करने के लिए जो परमिशन मांगता है उसका क्लियरेंस चाहिए आपको। उसके बाद में आपके पास उस देश का भी है और यहाँ पे इंडिया में इंपोर्ट एक्सपोर्ट लाइसेंस है। उस इंपोर्ट एक्सपोर्ट लाइसेंस होने के बाद आपको इंपोर्ट ऑथराइजेशन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा अंडर रिस्ट्रिक्टेड इंपोर्ट पॉलिसी। उसका अप्रूवल आने कम से कम 1 से 2 महीने लगेंगे। लेकिन उसको अप्रूवल लेने से पहले आपको वाइल्ड लाइफ वार्डन का NOC लगेगा। वाइल्ड लाइफ वार्डन आपको मिलेगा आपके नियरेस्ट जू में। वहां से जाके आपको NOC लेनी होगी कि आप ये बर्ड को इस जगह पे इंपोर्ट कर सकते हो कि नहीं। ये सारे प्रोसीजर के अंदर काफ़ी टाइम और खर्च होगा। अब इसके अलावा आपको जो है वो जब बर्ड आ जाएगी तो उसका क्वारंटाइन करना, वो उसको एनिमल क्वारंटाइन में जाएगी वो 30 डेज के लिए। एवियन इन्फ्लुएंजा और उसके जैसी बीमारियों के लिए उसकी टेस्टिंग होगी। बर्ड का इंपोर्ट दिल्ली, मुंबई, कैलकाटा के अंदर ही आप उससे इंपोर्ट कर सकते हो। आपके पास में आपको जो है उसके ऊपर जो भी कुछ कस्टम का प्रोसीजर है, ड्यूटी है, वो सब लगेगा। तो अगर मैं पूरे तरीके से आपको बताऊं तो एक एग्जॉटिक बर्ड को इंपोर्ट करने के जो प्रोसीजर है, पेपर वर्क है और सारी सब फीस है, वो ऑलमोस्ट 1 लाख रुपए या उससे थोड़ा कम ज़्यादा के करीब होगा। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई क्यूरी है तो आप कमेंट में लिख के बता सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।